तो हेलो फ्रेंड्स, ये मेरी डिस्कवर 125 है जिसको हमने मॉडिफाइड कर रखा है। और देखो कितनी मिट्टी जम रही है। हमने इसका कल साइलेंसर ये बदला था। ये मुंह तो ये वाला रखा और ये है जो पूरा पल्सर का बैंड पाइप है, ठीक है। क्योंकि इसके अंदर से आवाज़ आ रही थी और आवाज़ भी सही नहीं लग रही थी इसके, इसलिए हमने ये वाला बैंड पाइप यहाँ से चेंज कर दिया कटिंग करके, ठीक है। और यहाँ से भी हमने वेल्डिंग करके ये ऐसा डिज़ाइन बनाया, तो कितना प्यारा लग रहा है ये वाला सारा डिज़ाइन। और इसका साउंड सुनना आप, ठीक है। कितना आइडल पे इसका साउंड भी नहीं सुनाई देगा। रुको भाई, ये देखो, ये जो आवाज़ आ रही है क्रेन की आवाज़ है, ठीक है। और यहाँ पे सुनो आवाज़, चेन भी कितनी मस्त लग रही है, देख सकते हो आप।